Good morning, class 9. Today we are going to study about the basics of computer, chapter number 1. In this chapter, we will check out what are the introduction about computer, what are the overviews of communication technologies, what is a computer, what are the characteristics of computer, what are the classifications of computer, what are the basics of computer and its operation? What are the functional component and its interconnection? So let's start with the first point, that is introduction to a computer. Computer is perhaps the most important versatile tool ever created by human being. In today's world, we use computer has increased so rapidly that we can no longer ignore them. Computer influence our life in one way or the other. These days we see computer being used to perform several functions that have made our life easy. Agar computer ki baat kare to computer bahut hi taqatwar tool kaha ja sakta hai, bahut hi taqatwar development kaha ja sakta hai manav sanskriti ki, jo aaj ki date mein hamara ek abhinn hissa ho chuka hai. Hum हर जगह अपने आसपास कंप्यूटर के प्रयोगों को देख पाते हैं. जैसे बैंकों में भी कंप्यूटर का इस्तेमाल होता है, हॉस्पिटल्स में, बहुत सारी तकनीक्स में कंप्यूटर का इस्तेमाल होता है. बात करने के लिए जैसे लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा यूज़ कम्युनिकेशंस के लिए, ट्रेनिंग्स के लिए, ऑनलाइन एजुकेशंस के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ही मात्रा में हुआ है. अगर हम बात करें इसके अलावा तो कंप्यूटर हमारे वेदर एनालिसिस में, एनिमेशंस में, एटीएम मशीन्स में, जगह जगह हमारा कंप्यूटर इस्तेमाल होता है. कंप्यूटर इस्तेमाल के साथ साथ अगर हम बात करें कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में, तो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी क्या है सबसे पहले देखते हैं. अनक्वेश्चनेबली यू हैव बीन यूजिंग कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज फॉर ईयर. कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज कॉल्ड टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी कंसिस्ट ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस एंड सिस्टम ऑफ कंप्यूटर over long distance, for example telephone, mobile, radio, broadcast, television and cable TV. Moreover, there has been addition of communication among the computer, which is what happens when we go online on internet. The term online means using a computer, some other information connected through a network to access information and services from other computer or inform other devices. Internet is worldwide computer network that connect hundreds of thousands of smaller network linking computer at academic, scientific, commercial institution as well as. आज के डेट में अगर देखा जाए कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में कंप्यूटर एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा कर रहा है. कंप्यूटर टेलीफोन्स के कम्युनिकेशंस में भी इस्तेमाल होता है, मोबाइल फ़ोन टावर मैनेजमेंट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइसेस में भी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है. अगर देखें तो आज के दौर में इंटरनेट से हर कोई फैमिलियर है. इंटरनेट पे हम अपनी तमाम जानकारियां सर्च करते हैं, पढ़ाई के बारे में, इवन बहुत सारी चीज़ें जो हमें नहीं पता है उन चीज़ों के बारे में हम गूगल सर्च करते हैं. आज के डेट में बहुत कॉमन है. हम लोग हमेशा इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं कि हम लोग ऑनलाइन हैं. ऑनलाइन मतलब क्या होता है कि एक कंप्यूटर से हम किसी और कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्टेड हैं, नेटवर्क से कनेक्टेड हैं, और हम उसकी इंफॉर्मेशन, उसकी सर्विसेज के बारे में किसी और कंप्यूटर से हम जानकारी प्राप्त कर रहे हैं. इंटरनेट के बारे में अगर कहूँ तो इंटरनेट वर्ल्ड वाइड में काम कर रहा है. इंटरनेट इज़ अ वर्ल्ड वाइड कंप्यूटर नेटवर्क दैट कनेक्ट हंड्रेड्स ऑफ द थाउजेंड्स ऑफ स्मॉलर नेटवर्क लिंकिंग टुगेदर. Information and telecommunication technology. When computer and communication technology are combined, the result is informative communication technology. ICT is general term that describes many technology that helps to produce, manipulate, store communication or disseminate information. ICT merge computing and high speed communication linking carrying sound and video. आज अगर देखा जाए तो कंप्यूटर के मदद से हम लोग डिस्टेंस, ऑनलाइन ट्रेनिंग, ऑनलाइन एजुकेशन, हर एक चीज़ कर पा रहे हैं. कारण है कि हमने इंटरनेट को और कंप्यूटर को मर्ज कर दिया है, इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन दोनों को मर्ज कर दिया है. इसीलिए आईसीटी का मतलब ही होता है कि
एनी टेक्नोलॉजी दैट हेल्प्स टू प्रोड्यूस मैनिपुलेट स्टोर और कम्युनिकेशन और डिसिमिनेट इन्फॉर्मेशन, ऐसी टेक्नोलॉजी जो हमें ये मदद करे कि हम कोई इन्फॉर्मेशन को प्रोड्यूस कर पाए, उसे मैनिपुलेट यानी चेंज कर पाएँ, उसे स्टोर कर पाएँ, कम्युनिकेट कर पाएँ, एक दूसरे से शेयर कर पाएँ, ये सारी चीज़ें आज के डेट में इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में हो पा रही हैं तो कंप्यूटर के मदद से। अब बात आती है कि इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या है। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज़ द स्टडी, डिज़ाइन, डेवलपमेंट, इम्प्लीमेंट, सपोर्ट एंड मैनेजमेंट ऑफ द कंप्यूटर बेस्ड इन्फॉर्मेशन सिस्टम, पर्टिकुलरली सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन एंड कंप्यूटर हार्डवेयर। IT डील्स विद द यूज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एंड कंप्यूटर सॉफ्टवेयर टू कन्वर्ट, स्टोर, प्रोटेक्ट, प्रोसेस, ट्रांसमिट एंड रिट्राइव द इन्फॉर्मेशन सिक्योरली। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या होता है? इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होता है कि किसी चीज़ को कंप्यूटर के थ्रू, कंप्यूटर बेस्ड इन्फॉर्मेशन सिस्टम के थ्रू स्टडी करना। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज द स्टडी, डिज़ाइन, डेवलपमेंट, इम्प्लीमेंटेशन, सपोर्ट एंड मैनेजमेंट ऑफ अ कंप्यूटर बेस्ड इन्फॉर्मेशन सिस्टम। अब बात आती है कि वॉट इज़ कंप्यूटर, कंप्यूटर है क्या? तो बचपन से आप लोग पढ़ते आ रहे हैं, कंप्यूटर इज़ एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस दैट कैन एक्सेप्ट, स्टोर, प्रोसेस डेटा अंडर कंट्रोल ऑफ अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। यानी कि क्या, कंप्यूटर एक डिवाइस है जो कि बिजली की मदद से चलती है, ये आपके डेटा को एक्सेप्ट करता है, स्टोर करता है, उस डेटा को प्रोसेस करके आपको आपका डिज़ायर रिजल्ट देता है अंडर द कंट्रोल ऑफ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। यानी कि कंप्यूटर के इंस्ट्रक्शन के तरीके को हम फॉलो करते हुए जो इंस्ट्रक्शन देते हैं, द इंस्ट्रक्शन इज़ कॉल्ड प्रोग्राम। अब इस इंस्ट्रक्शन को हम डेली भाषा में प्रोग्राम कहते हैं। प्रोग्राम आर स्टोर्ड इन कंप्यूटर व्हेन इन यूज सो दे कैन बी एग्जीक्यूटेड ऑटोमेटिकली। अब कंप्यूटर प्रोग्राम के मदद से हमारे जो भी इंफॉर्मेशन हम कंप्यूटर को प्रोवाइड करते हैं उससे कंप्यूटर हमें हमारा डिजायर्ड आउटपुट देता है। अ कंप्यूटर अपीयर्स टू बी द मोर इंटेलिजेंट एंड इन्फॉर्म देन ह्यूमन बीइंग बट द फैक्ट इज इट कैन नॉट परफॉर्म एनी टास्क ऑन इट ओन। कंप्यूटर बहुत अच्छा मशीन है, बहुत अच्छे से काम करता है, लेकिन कंप्यूटर अपने आप कुछ नहीं कर सकता। कंप्यूटर को हमें इंस्ट्रक्शंस देना पड़ता है तब जाके वो काम करता है। इट इज़ एन अनएक्सिटिपेडेड सिचुएशन अराइजेस, कंप्यूटर विल आइदर प्रोड्यूस रॉन्ग रिजल्ट और अबंडन द टास्क ऑल टुगेदर, दे कैन नॉट हैव पोटेंशियल टू वर्क आउट अल्टरनेटिव सोल्यूशन। अगर हमने सही तरीके से प्रोग्राम नहीं किया है, सही इंस्ट्रक्शन नहीं दिया है, तो कंप्यूटर या तो उस प्रोग्राम का आउटपुट एरर के साथ देगा या फिर आउटपुट देगा ही नहीं। अब अगर मैं बात करूँ कंप्यूटर के फिजिकल कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, तो आप देख सकते हैं CPU, मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, इवन आउटपुट डिवाइसेस में प्रिंटर, स्पीकर्स, ये सारी चीज़ें कंप्यूटर के फिजिकल कंपोनेंट में आते हैं। अब बात आती है कि कंप्यूटर की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कंप्यूटर हैव सम रिमार्केबल फीचर्स दैट हैव मेड them so popular. These features are basically reasons for which the computer are originally built. कंप्यूटर के पास बहुत सारी ऐसी खासियत है जिसके वजह से कंप्यूटर आज हमारे आपके जीवन का हिस्सा बनते जा रहा है। जैसे कंप्यूटर एक ऑटोमेटिक मशीन है, कंप्यूटर आर ऑटोमेटिक मशीन इन द सेंस दैट वंस स्टार्टेड अ जॉब दे कैरी ऑन अनटिल द जॉब इज फिनिश नॉर्मली without any user's help, but computer cannot start themselves. They have to be instructed with the instruction specified the way of job completion. यानी कि एक बार जो प्रोग्राम, जो instructions आपने कंप्यूटर को दे दिए, उस instructions को फॉलो करते हुए कंप्यूटर जब तक आउटपुट नहीं दे देगा तब तक ऑटोमेटिकली काम करता है। इसके साथ अगर मैं बात करूँ तो कंप्यूटर की स्पीड भी कंप्यूटर की कैरेक्टरिस्टिक्स में से एक है। कंप्यूटर कैन वर्क एट एनॉर्मसली हाई स्पीड, दे आर कैपेबल ऑफ टेकिंग लॉजिकल डिसीजंस, परफॉर्मिंग अर्थमेटिक, नॉन अर्थमेटिक ऑपरेशंस ऑन अल्फाबेट, कॉपिंग एन अनबिलीवेबल रिजल्ट। यानी कि कंप्यूटर हर वो काम बहुत तेज़ी से कर सकता है जिसे एक इंसान को करने में काफ़ी समय लगता है। जैसे अगर हमें कोई अर्थमेटिक कैलकुलेशन करना है, नॉन अर्थमेटिक ऑपरेशंस करने हैं, तो इसमें जनरली हमें बहुत ज़्यादा समय लग सकता है, लेकिन अगर हमने उसको प्रोग्राम का रूप दे दिया है और कंप्यूटर के माध्यम से कर रहे हैं तो हमारी स्पीड काफ़ी फास्ट होती है। नेक्स्ट फीचर इज़ एक्यूरेसी ऑफ द कंप्यूटर, कंप्यूटर प्रोड्यूस हाईली एक्यूरेट रिलायबल रिजल्ट इन द मेजॉरिटी ऑफ द केसेस।
इट इज़ क्लोज टू सेट सेंट परसेंट हाउ एवर इवर्स कैन बी रूल्ड आउट बट दीज आर मेनली ड्यू टू द ह्यूमन एरर। कंप्यूटर हमेशा जो भी इंफॉर्मेशन उसको दिया जाता है उसके अकॉर्डिंग 100% एक्यूरेट रिजल्ट देता है। कंप्यूटर सीधे तरीके से जो भी इंस्ट्रक्शन आपने दिया है उसके अकॉर्डिंग काम करता है, यानी गार्बेज इन गार्बेज आउट। अगर आपने गलत इन्फॉर्मेशन दिया है तो आपको आउटपुट भी गलत आएगा। कंप्यूटर एक वर्सेटाइल डिवाइस है। कंप्यूटर इज कैपेबल ऑफ परफॉर्मिंग अ वाइड वेराइटी ऑफ इंस्ट्रक्शन। इट कैन एक्सेप्ट डेटा एंड प्रोड्यूस रिजल्ट। इट कैन परफॉर्म द फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशन ऑफ एडिशन एंड डिविजन। इट कैन परफॉर्म द लॉजिकल ऑपरेशन। इट कैन ट्रांसफर डेटा इंटरनली। यानी कहने का मतलब ये है कि कंप्यूटर कैपेबल है बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करने के लिए एक साथ में। वर्सेटाइल डिवाइस है। इट कैन एक्सेप्ट डेटा एंड प्रोड्यूस रिजल्ट। इट कैन परफॉर्म द फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशन ऑफ द एडिशन सब्ट्रैक्शन एंड डिवीजन। यानी जो भी हम अर्थमेटिक ऑपरेशन करते हैं कंप्यूटर उसे बड़े आसानी से पूरा कर सकता है। डिलीजेंस अ कंप्यूटर इज कैपेबल ऑफ परफॉर्मिंग सम टास्क ओवर एंड ओवर अगेन विद डिग्री ऑफ एक्यूरेसी एंड रिलायबिलिटी एज द फर्स्ट वन। यानी किसी काम को बार बार करना हो तो भी कंप्यूटर उसे उसी तरीके से करता है। यानी एक बार उसका प्रोग्रामिंग कर दिया गया तो बार बार उसी तरीके से उतना ही परसेंटेज में रिजल्ट देता है। लार्ज एंड परफेक्ट मेमोरी। कंप्यूटर के पास याददाश्त काफ़ी अच्छी है, उसकी मेमोरी काफ़ी ज़्यादा है। अ ह्यूमन बींग और एबिलिटी टू एक्वायर रिटन नॉलेज बट इट इज़ नॉट द केस विद द कंप्यूटर। कंप्यूटर कैन स्टोर रिकॉल एनी अमाउंट ऑफ द इंफॉर्मेशन बिकॉज ऑफ इट्स सेकेंडरी स्टोरेज कैपेसिटी। कंप्यूटर हैव नो फीलिंग। कंप्यूटर हैव नो IQ। यानी कि कंप्यूटर उन्हीं चीज़ों पर काम करता है जो हम उन्हें प्रोवाइड करते हैं प्रोग्राम के फॉर्म में, इंस्ट्रक्शंस के फॉर्म में। थैंक यू फॉर द डे। इन नेक्स्ट डे वी विल चेक आउट व्हाट विल बी द क्लासिफिकेशन ऑफ द कंप्यूटर।